नदी के किनारे पहुंचने के बाद मछली पकड़ने गए एक आदमी को मालूम पड़ा कि वो मछलियों के लिए चारा लाना तो भूल ही गया। तभी उन्होंने एक छोटे से सांप को वहां से गुजरते देखा जो अपने मुंह में एक कीड़ा पकड़े हुआ था। आदमी ने सांप को पकड़ा और उसके मुंह से वह कीड़ा छीन लिया, लेकिन यह सोचकर कि बेचारे सांप के पास खाने को कुछ नहीं है, उन्हें थोड़ा बुरा लगा और उन्होंने फिर से सांप को पकड़ा और उसके मुंह में थोड़ी दारू टपका दी कि चलो ये थोड़ा गम भूल जाएगा। फिर वो मछली पकड़ने में जुट गया। करीब 1 घंटे बाद उसे लगा कि कोई उसकी पैंट हल्के से खींच रहा है। नीचे देखने पर उन्होंने उसी सांप को पाया जो मुंह में 3 कीड़े पकड़े हुआ था और बड़ी आशा से उसकी तरफ देख रहा था। दारू चीज ही ऐसी है